قيل تدخلن المسجد الحرام إن شاء الله إن شاء الله آمنين محلقين رؤوسكم ومقصرين لا تخافون فعلم ما لم تعلموا فجعل من دون ذلك فتحا قريبا هو الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا محمد رسول الله والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم تراهم ركعا سجدا يبتغون فضلا من الله ورضوانا سيماهم في وجوههم من أثر السجود ذلك مثلهم في التوراة ومثلهم في الإنجيل كزرع أخرج شطأه فآزره فاستغلظ فاستوى على سوقه يعجب الزراع ليغيظ بهم الكفار وعد الله الذين آمنوا وعملوا الصالحات منهم مغفرة وأجرا عظيما صدق الله العظيم. إيهان मोहम्मद मरसद मुतअल्लिम मरकज अल मवद्दा अल खैरिया मैं मुख्तसर तिलावत वास्ते दावत देसा सैयद अकील शाह साहब मुदर्रिस मरकज अल हदीस तौसा बाईपास السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وسيق الذين اتقوا ربهم إلى الجنة زمرا حتى وقال لهم خزنتها سلام
سلام عليكم طيبتم فادخلوها خالدين. وقالوا الحمد لله الذي صدقنا وعدا وأورثنا الأرض نتبوأ من الجنة حيث نشاء وقالوا الحمد لله الذي صدقنا وعده وأورثنا الأرض نتبوأ من الجنة حيث نشاء فنعم أجر العاملين. ما شاء الله بارك الله. وترى الملائكة حافين من حول العرش يسبحون بحمد ربهم وقضي بينهم بالحق وقيل الحمد لله وقيل الحمد لله الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لا أقسم بيوم القيامة ولا أقسم بالنفس اللوامة أيحسب الإنسان أن نجمع عظامه بلى قادرين على أن نسوي بنانه بل يريد الإنسان ليفجر أمامه يسأل أيان يوم القيامة فإذا برق البصر وخسف القمر وجمع الشمس والقمر يقول الإنسان يومئذ أين المستقر ينبأ الإنسان يومئذ بما قدم وأخر بل الإنسان على نفسه بصيرة ولو ألقى معاذيرة لا تحرك به لسانك لتعجل به إن علينا جمعه وقرآنه فإذا قرأناه فاتبع قرآنه ثم إن علينا بيانه كلا بل تحبون العاجلة وتذرون الآخرة
وجوه يومئذ باصرة تظن أن يفعل بنا فاطرة كلا إذا بلغت التراقي وقيل من راق وظن الفراق والتفت الساق بالساق إلى ربك يومئذ المساق فلا صدق ولا صلى ولا يتمطى أولى أولى لك فأولى ثم أولى لك فأولى أيحسب الإنسان أيحسب الإنسان أن يترك سدى ألم يك نطفة من مني يمنى ثم كان علقة فخلق فسوى فجعل منه الزوجين الذكر والأنثى أليس ذلك بقادر على أن يحيي الموتى بسم الله الرحمن الرحيم قل يا دينكم ولي دين صدق الله العظيم. بارك الله ما شاء الله ما شاء الله اللهم زد فزد. ايهن مرکز اہل حدیث توسا بائی پاس دے مدرس قاری عقیل شاہ صاحب جڑا ساقو مختلف حسابهم وهم في غفلة معرضون اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اب تو گھبرا کے کہتے ہیں کہ مر جائیں گے اب تو گھبرا کے کہتے ہیں کہ مر جائیں گے مر کر چین نہ پایا تو کدھر جائیں گے اے بندہ کر تو بندگی دولت بڑی ہے زندگی اشیاں سے کر شرمندگی آسی کا گھر فنار ہے کھا کر پلا اور کور میں
गुमराह हुआ तू जोर में, जाना नहीं क्या गौर में, मरने से क्या इनकार है। अब जिंदगी का राज है, कर ले जो करना आज है, फिर तू नहीं मुख्तार है। हर किस्म दी हम्द व सना, तारीफा तस्बीहात तहलीलात सिफतां खूबियां बढ़ाया अजमतां, अल्लाह अहकमुल हाकिमीन वास्ते खास दुरूदो सलाम इमामुल अंबिया जनाब मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु ताला अलैहि व आलिहि वसल्लम दी ज़ात अक़दस ते। हाजरीन मजलिस सामईन किराम, प्यारे दोस्तों भिरावो बुजुर्गो, अल्लाह ताला ने तौफीक दी है कि ई बाबरकत महफल दे अंदर आवण दी, और जेरे दोस्त ई मुलाकात दा जरिया बढ़ियन, अल्लाह ताला उन्हें दी निजात दा जरिया बढ़ावे ई महफिल को। अल्लाह ताला ने कुरान मजीद दे अंदर इंसान को खबरदार की थे, इंसान को याद दिहानी कराई है ऊ चीज दी जेरी चीज को इंसान भूलिया वदे। असादा दुनिया दूते दस्तूर है कि असा जेरी चीज भी दुनिया दूते खरीद करने हैं उन्दे नाल ही असा ए चीज जरूर लेते हैं कि ई चीज दी म्याज कदन मुकन आली है, और कदन तक इंदी डेट है, और कदन ही ए चीज एक्सपायरी थीवन वाली है। या दुनिया दूते कोई चीज असा खरीद करने हैं ते नाल असा ई चीज को जरूर देखते हैं कि पता नहीं चीज दे चलावण दा तरीका किवें हो सी, को समझना पो सी। नाल असा उंदी कापी चने हैं, असा उं कापी दे उते उं मशीन या उं चीज को चलावण दा तरीका पढ़ते हैं। अल्लाह ताला ने फरमाया कि मैं तो आपको 100 साल या 60 साल दी जिंदगी अता फरमाई है, मैं उस जिंदगी को चलावन वास्ते, तुहाडे संभलन वास्ते, तुहाकू समझावन वास्ते मैं अल्लाह करीम ने इंतखाब कीते कुरान मुकद्दस दा। अगर तुसा अपनी 50 साल दी जिंदगी ई कुरान को देख देख के अपनी ई 60 साल 100 साल दी जिंदगी को बसर करो ते ऐ दुनिया कायनात दे लोगो, तुसा कि नहीं दुनिया दूते नाकाम थी ही नहीं वे सकदे, कामयाबी हमेशा ही तुम्हारे नाल हो सी। आज असा दुनिया दे उते कामयाब इस वास्ते कहनी से कि असा जेरी चीज को देख के अपनी जिंदगी गुजारनी है, जेरी चीज को देख के अपनी जिंदगी बसर करनी है वो है कुरान। असा इको देख के अपनी जिंदगी बसर करनी है, लेकिन अफसोस कि असा कुरान को देख के अपनी जिंदगी बसर सही माने नहीं की थी। तवज्जो की थी बैठे हो, सुन दे बैठे हो, चलो माशाल्लाह। एडे उडे बिल्कुल नहीं देखना, कोई भी नवी चीज उसी मैं जरूर तो कोई इतला करे सा, मुख्तसर वक्त है तुसा मेरी तरफ तवज्जो करनी है। अल्लाह ताला ने जेरी साकू जिंदगी अता फरमाई है उन जिंदगी को गुजारण वास्ते अल्लाह ने इन किताब दा इंतखाब कीते, और अल्लाह ताला ने एक ऐसे निवहार दा इंतखाब कीते। रब ने फरमाया कि मैं तो आपको अपने सामने खड़ा करके तुहाडी जिंदगी दे मामलात, तुहाडी जिंदगी दा हिसाब, तुहाडी जिंदगी दे अमले दा तराजू मैं अल्लाह ताला ने लावणे, और मैं अल्लाह ने तुहाडे कोलो पूछने कि ऐ इंसान जेरा कुछ गुजार के आए वे, जेरा कुछ करके आए वे, अज आओ मैं अल्लाह को हिसाब दे। अज दुनिया दे उते असा जिंदगी अपनी मनमानी दी, अपनी मर्जी दी, अपनी ख्वाहिश दे मुताबिक वदे गुजरने हैं। निसे सोचिया कि एक दिन इंजा भी आवे सी कि सारी जिंदगी भी एक्सपायरी थी वैसी, असा भी एक्सपायरी थी वणे, मुक वणे, खत्म थी वणे, सारी डेट ही खत्म हो वणी है, जवानी खत्म है, ते इंसान दे उते समझो कि बुढ़ापा आ चुके। असा ना जवानी च संभले हैं, ना असा बुढ़ापे विच अपने आप को तैयार कीते से ऊ नी वास्ते जेरी दीवान असा अपने अल्लाह दे सामने खड़ा थी। रब ने कुराने मजीद के अंदर मुख्तलिफ अंदाज के नाल अल्लाह करीम ने इंसान को याद दिहानी कराई है, इब्ने आदम को अल्लाह ने याद दिहानी कराई है। मकसद अल्लाह ताला दा ए है कि ए ऊ दीन दी तैयारी करके ने जेरी दीवारी बंदे ने मेरे सामने खड़ा थी। सुन दे बैठे, अल्लाह ताला ने इरशाद फरमाया
अल्लाह करीम फरमाते हैं इक्तराब लिन्नास हिसाबुहुम वहुम फी गफलतिम। रब ने कुरान मजीद के अंदर अल्लाह करीम ने इंसान दे हिसाब दा इंसान दे ऊ दीवार दा अल्लाह ने इंसान को याद दिहानी कराई है जेरी दीवार हर अमीर गरीब हर उच्चा झिका हर छोटा वड्डा सारे दे सारे अल्लाह दे सामने खड़े होवने ना ते रब ने हिसाब दा तराजू लावने अल्लाह करीम ने हर बंदे दा हिसाब गिनने मालिक करीम दा कुरान है मेरी तरफ तवज्जो करनी है आमना दे लाल सीने दो उधर रब ने कुरान उतार छोड़ी है अल्लाह फरमाए इक तराबा मेरी तरफ देखने मेरा वीरो इक तराबा लिन्नास हिसाबुहुमा वहुम फी गफलति मौरिजून। जवानो तुसा अपनी जवानी पे बर्बाद करने हो याद रखो हिसाब दा दीवार करीब है अल्लाह फरमाए हिसाब दा दीवार करीब थी ना दे तुसा बे नमाज पढ़ते वेने हो हिसाब दा दीवार करीब थी ना आंदे तुसा गुनाह दे करीब थी ने वेंदे हो हिसाब दा दीवार करीब थी ना आंदे तुसा सूद खोरी दे करीब थी ने वेंदे हो हिसाब दा दीवार करीब थी ना आंदे तुसा धी भेण दा हक खा के अपने आप को बड़े समझदार वेंदे सरे ने हो हिसाब दा दीवार करीब थी ना आंदे तुसा अल्लाह दे रसूल दी मोहब्बत अल्लाह दे रसूल दा प्यार अल्लाह दे रसूल दा हकमात तुसा अपने दिले विचो कढ़दे वेने हो तुसा कुरान कोलो दूर थींदे वेने हो अल्लाह फरमाए इक तरह बलिना हिसाब हो मां वहुम फी गफलत मौरिजून। दुकानदारों हिसाब की तैयारी करो जिम्मेदारों हिसाब की तैयारी करो जागीरदारों हिसाब की तैयारी करो ओ जिम्मेदारों हिसाब की तैयारी करो ओ दुनिया दे उते एक शहर कोलो दूजे शहर का सफर आवंगे तू मुख्तलिफ समान अपने बैग च पैक वदा करना नहीं अल्लाह फरमाए कमले सफर बड़ा लंबा है पर तैं दी तैयारी की थी कोई नहीं सफर लंबा है सुन दे बैठे हो गुंगे हो सुभान अल्लाह ते आदे नहीं में पाए ना इंदा मकसद अलें दे छले ने कहने में चलो ठीक है मेरी वारी ना लावे लेकिन ओला माजरे वाले आमन तू अल्लाह वास्ते अलावण है मैं ते भूख बेसा अल्लाह फरमाए इक तरह लिन्नास हिसाबुहुमा वहुम फी गफलति मौरिजून। हिसाब दा दीवार करीब थी ना दे तवज्जो हिसाब दा दीवार करीब थी ना दे तुसा गफलत दे नाल करीब थी ने वेने हो तुसा गफलत च पांदे वेने हो तुसा अपने आप को दूर वेंदे करने हो तुहाडे माल दा हिसाब तुहाडा माल दा ज्यादा तुहाडे माल दा छितापा तुहाकू जहन्नम की दिवेंदे तुहाडे माल दा ढेर होवना तुहाकू हिसाब कोलो गाफिल की दिवेंदे तुहाडा दुनियादारी दा ढेर होवना तुहाकू हिसाब कोलो दूर की दिवेंदे। अल्लाह करीम ने मुख्तलिफ अंदाज अपनाए कुरान च अल्लाह ने मुख्तलिफ अंदाज नाल समझाए कि थे अल्लाह फरमाए अल्हाकुम तकासुर हत्ता ज़ुरतुमुल मकाबिर कल्ला सौफ़ तअलमून। अल्लाह करीम दे समझावण दे अंदाज तू कुर्बान वन्या रब दे कुरान दी हकीकत तू कुर्बान वन्या मेरे वीरो दुनिया दी हर चीज समझिए पर असा नहीं समझिया ते रब दे कुरान को नहीं समझिया। अल्लाह फरमाए अल्हाकुम तकासुर हत्ता ज़ुरतुमुल मकाबिर जिम्मेदारों तुहाडे पैसे दा हिसाब तुहाकू गफलत च सट्टी वेंदे तुहाडे पैसे दा ढेर होवना रात दी कुगण दे हो अपने माल ते अपनी दौलत दा हिसाब रखदे हो निवे रखदे मां अल्लाह दी दित्ती होई जिंदगी दा हिसाब निवे रखदे याद रखणे तुहाडी सोच है कि असा अल्लाह दे सामने खड़ा नहीं होवना लेकिन अल्लाह फरमाए ओ दीवार दूर कोई नहीं जेरी दीवार मां अल्लाह ने तुसा सारे को अपने सामने खड़ा कर छोड़ने। अल्लाह सच फरमाए उच्चा लाओ ना
अब बालो तुसा लाओ कुर्सियां लेने की मजबूरी है, तुसा लाओ। अल्लाह सच फरमाए ना, चलो शुक्र है। अल्लाह करीम ने फरमाए मैं इंसान को बार बार याद दिहानी कर रही है, मेरे समझावन का मकसद है कि मेरा बंदे जहन्नम को दूर हो के जन्नत मालिक बढ़ वंजन है। कितने अल्लाह ने अंदाज तब्दील फरमाए, अल्लाह फरमाए लुल्ली कुल्ली हो मजा तिल्लो मजा अल्लाजी जमा मालू आददा यह सब वन्ना मालू अखलदा। ओए जिमीदारो तुहाडे माल ने तो गु गफलत छपा दिते, हर बंदे दी सोच है मेरा माल वध वंजे, मेरी दौलत वध वंजे, मेरी दुनिया दी इज्जत वध वंजे, मेरा दुनिया दा मामलात तरीके कार समझ वंजे, मैं दुनिया दे उते लोगे दे विच मशहूर हो वंजा। अल्लाह फरमाए ओए कमले आ नहीं रखिया हिसाब अपनी, 60 साल दी जिंदगी दा हिसाब नहीं रखिया, याद रखी मेरा बंदा ते मेरे को खड़ा हो के आवने, मैं अल्लाह ने ते को अपने सामने खड़ा करने, मैं रब ने तेरी अख दा हिसाब गिनने, मैं अल्लाह ने तेरे कान दा हिसाब गिनने, मैं अल्लाह ने तेरे हाथ पैर दा हिसाब गिनने, मैं अल्लाह ने तेरे सर दा हिसाब दिमाग दा हिसाब गिनने। मैं रब ने दुनिया दे उते मुख्तलिफ मिसाल दे दे के ते को समझाया, मैं एक बस्ती दे अंदर रहंदे अल्लाह ने उस बस्ती दे अंदर भूखे भी बड़ा छोड़िया ना, अखी कोलो नबी ने भी बड़ा छोड़िया ना, रब ने पेरे कोलो माजूर भी बड़ा छोड़िया ना, अल्लाह ने दिमाग कोलो खत्म भी बड़ा छोड़िया ना। अल्लाह फरमाए मैं ते कुड़े सामना चाहूंगा, मैं हर चीज की कापी तेरे सामने रखी है, मेरा मकसद है कि मेरा बंदा जन्नत करीब हो वंजे। किदे थी वंजे? बोलो बोलो कुर्सी वाले हो, किदे थी वंजे? जन्नत करीब थी वंजे। लेकिन सारी सोच क्या है? सेठ जी को, सेठ जी की सोच थी एक एक के दो दो हो जाए, सेठ जी को फिक्र था एक एक के दो दो हो जाए। आ गया मलकुल मौत, बोला जान दो बस कीजिए। हर बंदे दी अपनी सोच है, हर बंदे दा ख्याल है मैं दुनिया ते सुधर वाना। अल्लाह फरमाए बंदे आ दीवार दे अंदर ते को खबर इंतजार च है, दीवार दे अंदर तेरी खबर तेरी आवाजा दे मन च है। ओ बंदे आ ख्याल करने इतना गाफिल ना बढ़ के रब दे सामने अमल भी तेरा कोई ना होवे, इतना अच्छा बढ़ के आ ते के कबर च भी ते को सुकून मिल वंजे, अल्लाह दी अदालत च भी इज्जत मिल वंजे। सेठ जी को फिक्र थी एक एक के दो दो हो जाए, हर बंदे दी सोच मेरी सोचिया तुहाडी सोचिया, सादा ख्याल यो है कि साडे रकबे वध वंजन, साडियां दौलतां वध वंजन, साडा माल वध वंजे। अल्लाह फरमाए सुनाओ मेरा पैगंबर मुहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, रब ने फरमाए ऐलान कर दो। अल्लाह क्या ऐलान करने? अल्लाह फरमाए एक तारा बा, तवज्जो, एक तारा बा लिन्नास हिसाब हुम वहुम फी गफलत मुरिजून। बंदे हो गफलत दे विच वेंदे डुबदे हो, गफलत दे विच वेंदे पांदे हो, ओए गफलत दी चादर लहा के आओ अपने रब दे कुरान को खोल के देखो, तुहाडे रब ने तुहाडे वास्ते जन्नत च क्या क्या चीजा तैयार कीतिया, तुहाडे रब ने तुहाडे वास्ते क्या क्या मकाम ते मर्तबे बयान कीते ना। आओ रब दे कुरान दे करीब थियो, तुहाको पता चले के तुहाडे अल्लाह ने तुहाडे वास्ते कितना इनाम बने। रब दे साडे उते एहसान बड़े हैं, लेकिन असा ऐसे गाफिल थी चुके हैं कि असा अपने अल्लाह की हर नेमत पावण दे बाद खावण दे बाद कि नहीं असा अपने मालिक का शुक्र अदा नहीं किया। साड़ी सोच ऐसी बढ़ चुकी है
असा दुनिया को बड़ा टाइम रीते से अफसोस दी बात है मेरे वीर मसीता वैरान ते चौक आबाद अफसोस दी बात रब दा घर वैरान बाजार आबाद अफसोस दी बात है अल्लाह करीम ने कुरान मजीद दे अंदर ता वास्ते ते रब ने याद दिहानी कराई है अल्लाह फरमाए ओए गफलत च ना वंजो इंसान गफलत को निकल आओ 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 मैं रब दे कुरान दे सुए बड़ वंजो आओ आओ मैं अल्लाह दी किताब दे नाल मोहब्बत पागिनो क्यों भूल गए हो के सा अल्लाह दे सामने खड़ा नहीं होवना क्यों भूल गए हो के सारे को सारे रब ने हिसाब नहीं गिनना याद रखने मेरा वीर एक तराजू मेरे रब ने लावने ते उन तराजू दे अंदर जर्रा जर्रा रब ने तोड़ने अल्लाह ने कुरान मजीद दे अंदर ऐलान फरमाए अल्लाह फरमाए किरामन कातिबीन बंदिया मैं रब ने तेरे मूंढे दे उते तेरे कंधे दे उते मैं अल्लाह ने दो फरिश्ते मुकर्रर कीते ना ओए मेरा बंदा तू हस दई ते लिखे देना तू रो दई ते लिखे दई लिखे देन तेरी खुशी खमी लिखे देना तेरे हर हर मामलात बैठे लिखे देना ओ रजिस्टर मैं अल्लाह दे सामने पेश होवणे तू ते समझी वे दई मेरे कोलो पुछण वाला कोई नहीं सारी कायनात तेरे कोलो पुछे भावे ना पुछे याद रख मेरा बंदा मैं रब ने तेरे कोलो जरूर पूछने क्या ख्याल है बोलो अल्लाह पूछी के कह लो जे असा अल्लाह को डरते होंदे ते आज साजा भेणी रोंदियां जे असा अल्लाह को डरते होंदे ते आज साडे बुढड़े मां पियो रोल गए होंदे असा ते जींदे पियो मां को रोल छोड़िए सिर्फ 4% दी दौलत दी खातिर असा जींदे अपने भेणी को मार छोड़िए सिर्फ दुनियादारी दी खातिर सिर्फ दुनिया दी वाहवाह दी खातिर सिर्फ दुनिया दी पग पावन दी खातिर जेरी चीज रब दे कुरान ने असा को तो को समझाई है कसम अल्लाह दी असा वो चीज को समझिया को असा को नहीं समझिया अल्लाह ने कुरान में फरमाया यौम ला यनफउ मालू वला बनून नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं ना आमना दे लाल फरमाते हैं ना मेरी तरफ तवज्जो अल्लाह दे हबीब फरमाते हैं ना ओए लोगों मेरा ईमान है सारे जहन्नमी ने जवाब देवने जहन्नमी दा जरा जवाब है ओ सुन ते मैं अपनी बात खत्म करा अल्लाह करीम ने फरमाया कि लोगो तुम्हारे हिसाब दा दीवार करीब आंदा वेंदे तुसा रब ते रसूल कोलो दूर थीने वेंदे आज असा नमाजें कोलो दूर हैं मसीतें कोलो दूर हैं रब दी किताब कोलो दूर हैं साकू मोबाइल दा बड़ा टाइम है साकू घर दी टीवी दा बड़ा टाइम है साकू फिल्म दा बड़ा टाइम है अगर टाइम नहीं तो साकू अल्लाह उंदे रसूल दे फरमान दा टाइम नहीं जहनमी जहन्नम च खड़े हुए थे जनती जन्नत च खड़े हुए जनती सवाल करें न कि खैर है आज केरी चीज दी सजा पाती पे हो जहनमी जवाब पे रहे न कालू मेरे देखो कालू लम नकु मिनल मुसल्लीन जनती ओ सारा गुनाह है साडा गुनाह है हज साहब मेरे देखो साडा गुनाह है सारी गलती है कि ऐसा नमाज कोई ना पढ़ दिया से कालू लम नकु मिनल मुसल्लीन वलम नकु नुतइमुल मिस्कीन असा नमाज भी कोई ना पढ़ दिया से असा मस्कीने को खाना भी कोई ना खवे दिया से असा कुते दुनियादारी दे नाल बड़ा टाइम आए आज दुनिया दे उते साखो अब्बे ते अम्मा वास्ते टाइम नहीं दुकानदार को दुकान प्यारी कारोबारी को कारोबार प्यारा खेती बाड़ी करने वाले को खेती बाड़ी प्यारी आज दुनिया दे उते जेरी चीज नाल बंदे को इज्जत मिलनी है बंदे ने ऊ चीज को भुला छोड़ी है अल्लाह करीम ने तो वास्ते याद दिलानी करी है अल्लाह फरमाए इक तारबा लिन्नास हिसाबहुम वहुम फी गफलतिन मुरिजून ओए जिम्मेदारो तुम्हारे हिसाब दा दीवार करीब है ओए उठा तोल दे विच चंग चंग तुलसी हर तोल दे नाल
तकरारोजी कोई खुश किस्मत कोई बद किस्मत एक भीर भरिया बाजारोजी जरा साउथा तोले च घट पोसी ओ हुए ले देवने दारोजी वल वजनु यो माई जीने लहका आज दुनिया दे उते रिश्तेदार दा हक खा के टुरवाना आज भेणी ते बिरावे दा हक खा के टुरवाना आज यतीमे ते मस्कीने दा हक खा के टुरवाना याद रख मेरा बन मेरा भई याद रख मेरा वीर कोई नहीं देदा ब्याह देखण वाला अल्लाह ते अल्लाह कोलो कोई चीज चुक सकदी कोई चीज अल्लाह कोलो छुप सकदी नहीं छुप सकदी बंदे को जमीन 70 दफा आवाज रेंदी है कितनी दफा इन्नल अर्ज़ल तुनादी कुल यौमिन सबीन मर्रतन ओए इब्ने आदम ख्याल कर खबर आवाज आ देनी है ओए बंदे आ मेरे अंदर ते आवणे मैं ते नाग ते बैठूंगे दा घर मेरे अंदर बिस्तर कोई नहीं मेरे अंदर फर्श कोई नहीं मेरे अंदर मार्बल कोई नहीं हर चीज का इंतजाम करके आवे जे इवें आयो ते बंदे तंग हो वणने ते रब ने कुरान दा चौथा मकाम बयान फरमाया अल्लाह फरमाया वा मन आरजान जिक्री فإن له معيشة زنقا ونحشره يوم القيامة عما جرے اللہ دے اللہ نے بندے کو خبر جو کھڑا کرنے اے جے بدبخت لوگ وی ہونے جنہیں کو اللہ نے اکھی کھلو اندھا کر چھوڑنے او لوگ نا جنہیں رب تے رب دے رسول دی مننی کوئی نہیں مننی بھی کوئی نہیں असा अल्लाह उन्दे रसूल दी बात नहीं मन्नी असा रब ते रब दे रसूल दा फरमान नहीं मन्निया असा दुनिया को बड़ी इज्जत दीती है दुनिया को बड़ी वाह वाह कीती है कि दुनिया सारी तारीफ करे अल्लाह फरमाए बंदे आ ऐसा काम कर के मैं रब तेरी तारीफ करा ऐसा काम कर कि मैं रब तेरी तारीफ करा असा ऐसा काम कीता होए कि असा रब दे दरवाजे दे सुए ही कोई नहीं से बड़ी है असा मालिक दे दरवाजे ते आवन कोलो इनकार कर छोड़िए ते आखण वाले ने बड़े सोने अंदाज च आखे मैं यो आखरी अपने भिरावे दे फरमाइश को पूरा करके मैं अपनी बात खत्म करे ना अल्लाह ताला ने कुरान मजीद के अंदर असाकु ही समझाया रब ने साकु ही दसा कि तुम्हारी कामयाबी कुरान के अंदर है किने अंदर है असा कुरान बुझने के जिम्मे लाए से असा मोबाइल को अपने जिम्मे लाए से कि असा कुरान के करीब नहीं वनना ते बुझने मोबाइल के नजदीक नहीं आवना असा नखेड़ा ही आप कर छोड़िए अब्बा हाई ते तू बुझड़ा और तेरा भी काम ही क्या है तू ही कुरान की तिलावत की दी कर अम्मा तू ही कुरान की तिलावत की दी कर ते रब ने फरमाए बंदे खुदा दे ओ जे अगर तुसा रब ते रब दे रसूल की बात मन गिंदे जवाना तू अपनी जवानी को गनीमत समझदा अल्लाह ताला दे एहसान को समझ गिंदा कि तेरे रब ने तेरे उते कितना एहसानात कीते ते मेरा बंदा आज दुनिया दे उते तू रुसवात जलील ना होगा आज हजारा नौजवान बेरोजगार है उनकी वजह है कि असा अपने रब कोलो मंगिया ही कोई नहीं असा अपने रब दे दरवाजे दे उते आई कोई नहीं से जाए सारे रब ने साकु बार बार समझाए बार बार याद दिहानी कराई है कि बंदे निवहार दी तैयारी करो जेरी निवहार कोई बंदा कहीं दा साथ ना दुनिया दे उते बड़ी एक दूजे नाल मोहब्बत है जेरे वेले कोई एक मर वंजे कोई नहीं आदा के ए मर गए ते मैं को भी इंदे नाल दफन कर छोड़ो ओ मर गए ते बात खत्म है मैं कोई भी या दोस्त बोल के इंसान इवे ना कोई ए ते नहीं आदा ना के मैं इंदे ना इंदे बगैर मैं जी नहीं सकदा इंदे बगैर मैं मर नहीं सकदा अल्लाह फरमाए बंदे हो ऐसी तैयारी करके आवो कि मैं अल्लाह तुम्हारे उते राजी होवां मैं अल्लाह तुम्हारे उते खुश होवां और मैं अल्लाह तुमको अपनी जन्नत दा दाखला अता कर दे वहां ऐसा कम करने नबी करीम रहमत कहना सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दे सीने दे उते अल्लाह करीम ने कुरान उतारी है अल्लाह करीम समझावना चाहंदे अपने बंदे को अल्लाह दसावना चाहंदे मेरे वीरो आखरी बातन ते तवज्जो दी दरख्वास्त है मेरी तरफ देखने अल्लाह करीम दसावना चाहंदे बंदे ओ तुम्हारी कामयाबी कुरान दे अंदर के अंदर तुम्हारी कामयाबी कुरान दे अंदर तुम्हारी
मकाम रानी कुरान दे अंदर तुहाडी इज्जत मकाम कुरान दे अंदर जै बंदे ने कुरान समझ गई दे अल्लाह करीम ने वो बंदे को दुनिया दे उते मालो माल कर छोड़िए जै बंदे ने मेरे मुस्तफा दी जबान समझ गई दे अल्लाह ने वो बंदे को दुनिया ते मालो माल कर छोड़िए केरी चीज दा ते गुमान है मेरा वीर केरी चीज दा ते गुमान है ना तेरा सा हमेशा रावण वाला सा भी हमेशा नहीं रावण वाला माल भी हमेशा नहीं रावण वाला औलाद भी हमेशा नहीं रावण वाले इज्जत भी हमेशा नहीं रावण वाले वल मान केरी चीज दे तकब्बुर केरी चीज दे गरूर केरी चीज दे आकड़ केरी चीज दिए तू ते अपनी जान दा मालिक ने तू ते अपने साह दा मालिक ने तू ते अपनी शान दा मालिक ने ते कु साह दे मन वाला कोई भी आए तेरा साह चलावण वाला कोई भी आए जेरी दीवार मेरे मालिक करीम ने तेरी सहाली दौर कट छोड़ी वल पता लगने जो मैं ते मुफ्त दा मान करना में मेरा सापड़ा नहीं बंदा सारा दीवार सुचेंदा रहेंदे बंदा सारा दिन सुचेंदा रहेंदे अचानक कहीं बंदे दी मौत दी खबर मिल वंजे बंदा दे के यार ते हुणे मेरे नाल बैठा होया है पता नहीं थी आ क्या है अल्लाह फरमाए ओए कमले हो इंदी साली डोर मैं मालिक अर्जो समा दे आदे अंदर है मैं सुमावा बंदे को उठावा ना उठावा मेरी मर्जी है मैं बंदे को उठा के सुमन देवा वाले मेरी अपनी मर्जी है मैं बंदे को तोलता देवा ना देवा बंदे को जिंदगी देवा ना देवा ए मेरी अपनी मर्जी है देखते नहीं वे मेरे वीर बुजुर्ग गण वदे होने नौजवान पुत्र दे जनाजे अपने मुंडे ते चेंदे वदे होने ते नाल आदे ही वदे होने अब्बा वारी ते मेरी है पर तू की में ठुर गया मैं नहीं अब्बा टाइम ते मेरा है वक्त ते मेरा है तैयारियां ते मेरी जान पर तू की में सब कुछ छोड़ के पिया वे नहीं अल्लाह फरमाए ए ईदा फैसला नहीं है फैसला करण वाला मैं रब रहमान फैसला करण वाला कौन है फैसला करण वाला मैं रब रहमान तेरी मर्जी अपनी है मेरा वीर तेरी सोच अपनी है मेरा वीर लेकिन मैं जेरी चीज अर्ज बैठा करना वो ये है कि अल्लाह ने हर चीज का हिसाब जरूर गिनना है जिवें दुनिया का हिसाब रख दे इवें अपनी जान का भी हिसाब रखिया कर अल्लाह ने ते को बगैर मंगे दू कैमरे अता कीते ने मेरा वीर सारी कायनात ते कैमरे रल वंजे ने तेरे इने दू कैमरे ते अखी का मुकाबला नहीं कर सकते अल्लाह करीम ने ते को हाथ अता कीते ने सारी कायनात ते बड़ाम तू हाथ लग वंजे ने इने हाथे का मुकाबला नहीं कर सकते अल्लाह फरमाए कमले आ गफलत च क्यों वदा डूब दे गफलत च क्यों वदा अपना वक्त गुजरे एक तरब लिन्नास हिसाबुहुम वहुम फी गफलति मुरिज़ून बंदे ओ गफलत दे करीब क्यों इंदे टुर दे ओ गफलत दे नेड़े क्यों इंदे वेंदे ओ अपना वक्त क्यों इंदे बर्बाद करेंदे ओ निवे चाहते के तुहाडा रब तुहाकू जन्नत देवे निवे चाहते के तुहाडा रब तुहाकू दुनिया दे उते इस्ताता कर देवे निवे चाहते के तुहाडा रब तुहाकू मकाम सोना अता कर देवे तुहाडा रब तुहाकू मौत सच्ची ते सोहणी अता कर देवे निवे चाहते अगर चाहते हो अपना ताल्लुक रब दे कुरान नाल जोड़ो मुहम्मद अरबी दी सोहणी जबान नाल जोड़ो अपना ताल्लुक केरी चीज नाल जोड़ने साकू इन्हें मोबाइलें बर्बाद ही कर छोड़िया सारे नौजवान बर्बाद ही हो गए ए मोबाइल चला चला के असा अपना वक्त को पहले अखी ले बैठे हैं वक्त को पहले अपना दिमाग मुका बैठे हैं अल्लाह फरमाए अगर इको डे में हाँ अपने दीद तो मैं अल्लाह इंदे पढ़न दे नाल तेरी दीद च बरकत पावा हाँ लेकिन असा तो इंदे करीब ही नहीं से असा तो इंदे नेड़े ही नहीं से कुरान आले सदे दे वदन असारे को टाइम कोई नहीं कुरान आले सदे दे वदन असारे को वक्त ही कोई नहीं असा आते हैं कि यार मौलवी तो है नहीं कम में इन्हें तो कुछ टाइम ही कम ही कोई नहीं इन्हें को अल्लाह फरमाए तुम्हारी आखरत सुधारण दे चक्कर जो वदे हुए इन्हें दी सोच है कि बंदे रब दे ताबेदार बढ़ वंजन
बंदे रसूल दे होवदार बड़ वन्यन, बंदे अल्लाह दे रसूल दी बात मनन वाले बड़ वन्यन। ते इस वास्ते अल्लाह करीम ने कुरान मजीद दे अंदर ऐलान फरमाया, बंदे ओ तुहाडी आखरत दी कामयाबी मेरे कुरान दे अंदर है, तुहाडी आखरत दी कामरानी मेरी किताब दे अंदर है। मैंने समझा था कि दुनिया में रहूंगा कायम, तवज्जो करनी है मेरे वीर, मेरे दोस्तों दी बार बार दरखास्त आई है, हुक्म है कि ये चीज जरूर सुनावनी है, मैं नौकरी करना अपने बिरामे दी। मैंने समझा था कि दुनिया में रहूंगा कायम, मैंने समझा था कि दुनिया में रहूंगा कायम, असली मकान कब्र था मुझे मालूम न था। मैंने सोचा था कि दुनिया में बनूंगा दुल्हा, मैंने सोचा था, सुनो ए नौजवानों, मैंने सोचा था कि दुनिया में बनूंगा दुल्हा, पर असली पोशाक कफन था मुझे मालूम न था। मैंने समझा था, बड़ी तवज्जो करनी है मेरे वीर, आखण वाले ने हद ही मुका छोड़ी है, आखण वाले ने समझावण दी हद ही मुका छोड़ी है। मैंने समझा था कि दुनिया में रहूंगा कायम, असली मकान कब्र था मुझे मालूम न था। और मैंने सोचा था कि दुनिया में बनूंगा दुल्हा, असली पोशाक कफन था मुझे मालूम न था। वह तुझे डोली में करके सवार जंगल में ले जाएंगे, खाने मले के सरदार रईस है, ओहदेदार जागीरदार है, कोई नहीं आदा के खान आ गए, हर कोई आदे रस्ता दे ओ मैया था गई है, हर कोई आदे रस्ता दे ओ मैया था गई है। ता वास्ते ते रब दे कुरान ने बार बार याद दिहानियां करवाएं, ओ ऊं दिमार को याद रख जेरी दिमार मैयत वदा सदी ना होसे, ऊं दिमार को याद रख जेरी दिमार ते ते को मैं अपने सामने खड़ा करने। ते आखण वाले ने बड़े सोने अंदाज च आखिया, तुझे डोली में करके सवार जंगल में ले जाएंगे, ओए कब्र कर रही है इंतजार, ओए कब्र कर रही है इंतजार, जिम्मेदारों बड़ी तवज्जो करनी है, कब्र कर रही है इंतजार, कब्र कर रही है इंतजार, जंगल में ले जाएंगे, ओए तुझे डोली में करके सवार जंगल में ले जाएंगे, कब्र कर रही है इंतजार जंगल में ले जाएंगे, वह तुझे नहला के दूल्हा बनाएंगे, चार पाई पे ही तुझको लिटाएंगे, तुझे नहला के दूल्हा, तवज्जो करनी है, तुझे नहला के दूल्हा बनाएंगे, चार पाई पे ही तुझको लिटाएंगे, चार पाई पे ही तुझको लिटाएंगे, वह तुझ पे डालेंगे फूलों के हार जंगल में ले जाएंगे, वह तुझ पे डालेंगे फूलों के हार जंगल में ले जाएंगे, वह तेरी दौलत माल खजाने खूब खाएंगे अपने बिगाने, ओए तेरी दौलत माल खजाने खूब खाएंगे अपने बिगाने। अज अपा लड़दा वे अपनी औलाद की खातर, लोगे नाल छेड़े मुलवदा खिंदे जायदाद वजा बने दे, मेरी औलाद मेरे मरण के बाद सुखी रह वे, अज दादा मकान ते कमरे तैयार कर खड़े कोई पुत्री नहीं आदा, साडे वास्ते लोगे नाल लड़दा रह गए, साडे वास्ते लोगे नाल मरदा रह गए, साडे वास्ते लोगे नाल छेड़े करेंदा रह गए। रांडे वो एक कमरा सा अबे कुड़े देने है, एक कमरा सा अबे कुड़े देने है, लड़दा जो रह गए लोगे नाल, लड़दा जो रह गए साडे वास्ते
वास्ते लोगे नाल छेड़े करेंदा रह गए आज सारे अपने को नाने वो असा एक कमरा देवन वास्ते तैयार है आज औलाद उहा औलाद जेदे वास्ते अप्पा लड़दा रह गए उहा औलाद वधिया दी है इको जल्दी जावनो किथे बोई न थी वन्ये इको जल्दी जावनो किथे खराब न थी वन्ये ओ जेरी बीवी मोहब्बत करेनी है अपने खावन दे नाल अज उहा बीवी भी डर के दूर होई खड़ी है बंदा ते वो है जान ते हुआ है लेकिन इंदे विच साख है ने ए मैयत ते हुआ है इंसान ते वो है जरा अपने कपड़े को मिट्टी न लगाने लाए जरा अपने नाल लोगे को अलावन न रहना है जेंदे कोलो लोगे वास्ते अलावन कीते कोई टाइम ना आंदा है बंदा वो है लेकिन रब ने इंदे साली डोर कट गदी है अल्लाह ने साली डोर कट गई है वहां के तुझे नहला के दूल्हा बनाएंगे चार पाई पे तुझको लिटाएंगे वे तुझ पे डालेंगे फूलों के हार जंगल में ले जाएंगे कब्र कर रही है कब्र कर रही है कब्र कर रही है इंतजार जंगल में ले जाएंगे ओए तेरी दौलत माल खजाने खूब खाएंगे अपने बिगाने ओए तेरे चेहरे का करके दीदार जंगल में ले जाएंगे मेरे देखो इकट्ठे होके इकट्ठे होके जाएंगे अकेला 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 छोड़ के आएंगे इकट्ठे होके सुनो ऐ जिम्मेदारो इकट्ठे होके जाएंगे अकेला छोड़ के आएंगे ओए तेरे सारे ये खिदमत गुजार जंगल में ले जाएंगे उससे तेरे सारे ये खिदमत गुजार जंगल में ले जाएंगे तुझे डोली में करके सवार जंगल में ले जाएंगे मेरे वीरो बंदा कामयाब हुआ है बंदा कामरान हुआ है जरा अपनी जवानी को संभाल के ले कामयाब बंदा हुआ है जरा अपनी जान अपने रब दे दिते हुए दीवारे को संभल संभल के गुजारे बंदा कामयाब हुआ है बंदा इज्जत वाला हुआ है रब दे कुरान ने अल्लाह ने कुरान मजीद के अंदर ऐलान फरमाया अल्लाह फरमाया या अय्युहन्नास तक्कू रब्बकुम इन ज़लज़लतस्सा लोगो दीवार करीब है जेरी दीवार जमीन ते ज़लज़ला आवणा है जेरी दीवार जमीन ते ज़लज़ला आवणा है जेरी दीवार तेरा नाम मुकवणा है जेरी दीवार ते दुनिया तो खत्म होवणा है ओए मेरा वीर आकर ते ओ बंदा करे जेरा बंदा दुनिया दे उते किदे वन्ने ना उंदी क्या आखड़ जरा चार दीदा मेहमान होवे उंदी क्या आखड़ जरा दू दीवारे दा मेहमान होवे उंदी क्या आखड़ जरा एक पल दा मेहमान होवे उ बंदे दा क्या फायदा जरूर करण दा उ बंदे दा क्या फायदा इहा चीज अल्लाह ने समझाई है अल्लाह फरमाए जलजले वाले दीवार को याद रख हिसाब वाले दीवार को याद रख अल्लाह दे सामने खड़े थिवण वाले दीवार को याद रख औ दीवार को याद रख जेरी दीवार सूरज सिर दे बराबर आवण है ते मैं अल्लाह ने इंसाफ दा तराजू लावण है बंदे आ दुनिया दे उते ते रिश्वत दे के निकलवे नाम है दुनिया दे उते ते सूरू बोल के निकलवे नाम है ए ओ अदालत है ना रिश्वत चलनी है ना सफारिश चलनी है ते ओ दीवार है जेरी दीवार अल्लाह ने हर चीज दा हिसाब बराबर करना है हर चीज का हिस्सा भूल चुके हैं भूल चुके हैं अस दुनिया दे उते अब्बा अस आप को देखो चा घर 20,000 देने हैं महीने दे बाद 20 दा हिसाब गिनते हैं गिनते वे के कहना गिनते वे पर्ची देवण दे बाद वलाई बीवी नाल छेड़े मरे ने हैं के खर्चा ढेर थी गए खर्चा ज्यादा थी गए अल्लाह फरमाए कमला नहीं डिठा मां अल्लाह ने तेको सोनी सीधी जान दीती है और किन्या किन्या चीजा ठहा छोड़िए मैं ए किने ने सोचिया जो मेरे रब ने इंदा भी ते हिसाब गिनने ना
मेरे अल्लाह ने इधर भी हिसाब गिनना है। मैं अल्लाह के सामने खड़ा थी बने ई चीज कुछ तय कि नहीं नहीं याद किया हार कुछ तय कि नहीं याद किया तेरी गफलत तेरी सुस्ती ही तेरी जहन्नम का जरिया बड़ी है। तू गफलत ना करेंदा कामयाब रहवेंदा तू सुस्ती ना करेंदा कामयाब रहवेंदा तेरी गफलत ही तेरा बहस बड़ी है नाकामी दा। तू उवेले मन खिंदा मेरे रसूल दा फरमान आज आहदा बैठे काश मैं नबी दी बात मन गिंदा काश मैं रसूल दी इतात कर गिंदा काश मैं अल्लाह दे भेजो पैगंबर दी बात मन गिंदा आज आहदा बैठे अतान अल्लाह व अतान रसूल आज आहदा बैठे मैं इतात कर गिंदा अल्लाह दे मैं उंदे रसूल दी फरमा बरदारी कर गिंदा आज मैं नाकाम न थींदा आज मैं ना मुराद ना बढ़दा। अल्लाह फरमाए बंदे आ हुण जितना पछतांदा रहे मैं रब ने मौका नहीं देवणो हुण जितना पछतांदा रहे सुन दे बैठे हो। मैं अगू ते सफर करने इस वास्ते जल्दी कीती बैठा कि उलमाए किराम तशरीफ गिनना वे असा जरा लंबा सफर करने सिर्फ हूं दी ही तैयारी करनी है जरा सफर असा करने अपने रब दे सामने खड़िया थी बने दुआ ये मंगो कि अल्लाह अपने सामने खड़ा करे ते कामयाबी नाल खड़ा करे और अल्लाह हिसाब भी ना गिनने बगैर हिसाब तोर छोड़े जे हिसाब गिन दे ते असा हिसाब देवण दे काबिल हिस्से असा हिसाब देवण दे काबिल ते कहन से ना साडे पल्ले च कोई अमल ही कह नहीं जेड़ा असा अपने रब दे सामने पेश कर सकूं कोई ऐसी सारे कोल चीज ही नहीं कि असा अपने रब दे सामने पेश करो ते आखू के माले के करीमा मेहरबानी कर सारा यो अमल दे गन अब्बा सारे कोलो नाराज है मां सारे कोलो नाराज है भेणी भिरा सारे कोलो नाराज हैं रिश्तेदार दोस्त अहबाब सारे कोलो नाराज हैं सारे कोलो अहले इलाका नाराज है हकीकत है असा सब को नाराज कीती वदे हैं ते सोची वदे हैं कि साकू कामयाबी मिल वंजे कामयाबी ते ई नहीं मिलणी रब दे कुरान दे नाल तारुफ अल्लाह तो कुछ समझेंदा पै अल्लाह दसेंदा पै कि लोगो तुहाडी इज्जत तुहाडी कामयाबी या कुरान दे अंदर है या मुहम्मद रसूलुल्लाह दी सोहनी जबान दे अंदर है। मैं इन्हें लफ्जें दे उते अपनी बात खत्म करे ना अल्लाह को दुआ करने हैं अल्लाह ताला सुने सुने दे बाद सही माने अमल दी तौफीक बख्शे व आखिर दावा या अलहम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन। माशाअल्लाह जज़ाकअल्लाह एहन मोहतरम जनाब हजरत मौलाना कारी उदैरुल हक मदनी साहब इंतहाई मुख्तसर प्रोग्राम है हूँ इंशाअल्लाहुल अज़ीज़ खतीब इस्लाम हजरत मौलाना कारी इस्माइल लतीफ साहब दे हम सफर और अजीम नाथ खां हजरत मौलाना अमजद जावेद साहब को मैं दरख्वास्त करे सा वो अपने मखसूस अंदाज के नाल नातिया कलाम पेश करे सन। मोहतरम जनाब हजरत मौलाना अमजद जावेद साहब हाफिज़हुल्लाह ताला इन्हां दे बाद इंशाअल्लाह खतीब इस्लाम शेर इस्लाम हजरत मौलाना इस्माइल लतीफ साहब का बयान हो सी जेरे दोस्त बार तशरीफ फरमाए उन्हां को गुजारिश है पंडाल के अंदर तशरीफ गिनो और दिल जमी दे उलमा का बयान सुनो हूँ सारे सामने नातिया कलाम पेश करे सन हजरत मौलाना अमजद जावेद साहब हफ़ज़हुल्लाह ताला। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। जिब्राइल बुलंद मुकाम तेरा कायनात दत हुसन जमाल तकिया सारे नबियां नाल पिया वा तेरा ओ सारे नबियां दा जाहो जलाल तकिया लगे कहन जिब्राइल अमी बेशक मिस्र विच मैं हुसने कमाल तकिया ओ फरमाद पै हुसन सारे ओ बीबी अमीना दा जद लाल तकिया ओ बीबी अमीना दा जद लाल तकिया हजरा फिर मैं क्यों अल्लाह पाक दे करम फजल दे नाल ऐलान करा अपने प्यारे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दी शान व अजमत दा बयान करा गौर करिया जी जरा तवज्जो कर दे जा जी जरा माई आमीना दा जो लाल माई आमीना दा जो लाल सारी दुनिया
दुनिया तो बेमिसाल है, सारी दुनिया तो बेमिसाल है। ओ गल मुक तेरा दिखी सुना आखे हलीमा मैं वार जावा, सोना मुखड़ा सोना मुखड़ा सोनी चाल कुर्सियां ते बह के सुभान अल्लाह खड़ी बड़ा औखा काम है, जरा सज्जा पास खड़ा करके आखो सुभान अल्लाह। भाई आमीना दा जुलाले सारी दुनिया तो बेमिसाले, और बड़ा प्यार ते मोहब्बत वाला जुमला, ओ जड़ा हक नहीं मनदा है दर को ओ दीन यकीन थे नहीं आया, उस्मान दी शान दा नजरिया शैतान लईन थे नहीं आया, और जड़ा राज उमर दा मुन करे वो बशर जदीन थे नहीं आया, वो जसिती के दा सच मशकूक है, वो जसिती के दा सच मशकूक है, वक्त सच जमीन थे नहीं आया, अब बकर तनाया सलाना है हर थाते वहाबिया कहना है, अब बकर तनाया सलाना है हर थाते वहाबिया कहना है, रब जिक्र ओना दा कर दाए वो इस गल तो मुन कर सड़दाए। जरा साड़ दे कहो जरा सुभान अल्लाह, इस गल तो मुन कर सड़दा है, इस गल तो मुन कर सड़दा है। अगला जुमला जरा मैं पढ़ांगा इंशाल्लाह, अगर तवज्जो है सारिया की थकावटा दूर हो जाएगियां। इधर जरा मेरे वल तक आ जे, ओ जिस दम मेरे नबी दा, ओ जिस दम मेरे नबी दा दुश्मन जमाना उस वेले आका अबू बकर दीवाना हा, उस वेले आका दा अबू बकर दीवाना हा, अल्लाह चुन के यार यार दिता नल तोड़ दपेरे दार दिता, मने जोर नबी दी नजर दाए। नारे तकबीर तेरा गज के उलमाए किराम दे इस्तकबाल करो, नारा तकबीर उलमाए अहले हदीस, और तवज्जो करे जे शैतान खड़ा है एक पासे ईमान सहाबा नाल खड़ा है। आखिरी जुमले इंशाल्लाह फिर सलाम कवांगा, तवज्जो करे जे जरा ईमान खड़ा है एक पास है, ओ ईमान खड़ा है शैतान खड़ा है एक पास है, ईमान सहाबा नाल खड़ा है। मारकत वजो है या कोई ना, जो मैं पढ़ के आए हो आंदने पढ़ के आए, आज तो हफ्ता है तवज्जो कहनी थोड़ी, बड़ा प्यारा जुमला तवज्जो करे आज जरा। ओ शैतान खड़ा है एक पास है, ईमान सहाबा नाल खड़ा है, हर गैरतमंद ते अकलमंद इंसान सहाबा नाल खड़ा है। कई नशे विच लिखी है वो, कई पैसे गिन के लिखी है, कई नशे विच लिखी है वो, कई पैसे गिन के लिखी है, वो तो सड़त कर झूठी तारीख नो, वो तो सड़त कर झूठी तारीख नो, कुरान सहाबा नाल खड़ा है, वो कुरान सहाबा नाल खड़ा है। आखिरी दो जुमले ते सलाम गौर करे जे जरा, सोने नबी दे वज़रा सहाबा, प्यारे नबी दे वज़रा सहाबा, मिठड़े नबी दे वज़रा सहाबा,
वाह सहाबा वाह सहाबा वाह सहाबा वाह वाह सहाबा वाह वाह सहाबा साईं पढ़ी नमाज़े सहाबा खटिठा करदा जिहाद सहाबा खटिठा साईं पढ़ी नमाज़े सहाबा खटिठा करदा जिहाद सहाबा खटिठा हर हर अमल दे एक गवाह सहाबा वाह वाह सहाबा वाह वाह सहाबा वाह वाह सहाबा आखरी जुमला ए बाजी अकीदत दी बाजी है ओ जे हर कियो ता कख न मिलसी अल्लाह दे डर तो इलावा ओ जे डर कियो ता कख न मिलसी ओ इक सियाबी दा बोल ले के इक सियाबी दा माशाल्लाह जज़ाकअल्लाह एहन मोहतरम जनाब हजरत मौलाना अमजद जवेद साहब मैं बिना ताखीर दावत खिताब देसा शेर इस्लाम खतीब पाकिस्तान और सारी जमात दे मायानाज खतीब दूर दराज दा सफर करके आए मोहतरम जनाब हजरत मौलाना कारी मोहम्मद इस्माइल लतीफ साहब अपने मखसूस अंदाज दे नाल सको अल्लाह दा कुरान सुने सन हजरत मौलाना कारी मोहम्मद इस्माइल लतीफ साहब हफ़ज़हुल्लाह ताला السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الحمد لله الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد أما بعد فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إنما يريد الله ليذهب عنكم الرجس أهل البيت ويطهركم تطهيرا نبی کا گھرانا بڑا
परेशान वाला सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नबी का घराना बड़ी शान वाला है आशियाना बड़ी शान वाला जो बिलाल देखा तो बोली ये दुनिया नबी का दीवाना बड़ी शान वाला है हसनैन का नाना बड़ी शान वाला नबी का घराना बड़ी शान वाला सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह ताला दी हमदो सना दरूदो सलाम इमामुल अंबिया जनाबे मोहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम दी जात अक्दस ते हजरत अजीमो शान बेमिसाल सालाना प्रोग्राम जिन भाइयों ने मेहनत कोशिश की है अल्लाह पाक तमाम भाइयों की हर तरह की मेहनत मोहब्बत अपनी बारगाह के अंदर मकबूलो मंजूर फरमाए। खतीबे इस्लाम महबूबे आवाम हजरत मौलाना कारी मोहम्मद यासीन हैदर साहब हाफिज़ाउल्लाह ताला स्टेज पे तशरीफ़ फरमा ने और इंतहाई काबिल एहतराम मुजाहिद अनथक फजीलत शेख खालिद महमूद अजहर साहब हाफिज़ाउल्लाह ताला और इंतहाई काबिल एहतराम फाजिल नौजवान मौलाना कारी मोहम्मद इस्माइल मोहम्मदी साहब हाफिज़ाउल्लाह ताला बुजुर्ग मौलाना अब्दुल रब साहब हाफिज़ाउल्लाह ताला और आज दे मेज़बान उस्ताद मोहतरम फजीलत मोहम्मद इकबाल साकिब साहब हाफिज़ाउल्लाह ताला उलामा तोलाबा सामीन मेहमाना ने गिरामी अल्लाह पाक सबना दी मेहनत मोहब्बत हाजरी अपनी बारगाह दे अंदर मकबूलो मंजूर फरमाए। खानवादा आले रसूल बतले हुर्रियत मुनाजरे इस्लाम हजरत अलामा सैयद मोहम्मद सिप्तान शाह साहब नकवी हाफिज़ाउल्लाह ताला बिल्कुल करीब ने इंशाल्लाह कुछ देर बाद स्टेज पे तशरीफ लाने वाले और इंशाल्लाह हजरत शाह साहब का भी मुफस्सल तफसीली बयान होने वाला है। रात गए तक प्रोग्राम जारी हो सारी रहेगा इंशाल्लाह बैठे हो को जरा इंशाल्लाह। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दी हालत ईमान अंदर ज़ियारत करने वाले सहाबा एक एक सहाबी ते अल्लाह पाक ने जहन्नम दी आग नूं हराम कर दिता है। सहाबा दा एहतराम ईमान है ईमान दा हिस्सा है ईमान दी जान है। सहाबा दे ईमान नूं रब ने साडे वास्ते मियार और कसवटी बनाया। हुजूर फरमांदे ने जिहड़ा किसी भी एक सहाबी नूं मंदा बोले ऐसे बंदे ते रब दी लानत और फिटकार है। हजरात इसे तरह नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दे घराने दा अदब एहतराम भी जरूरी है। अहले बैत दी इज्जत तौकीर एहतराम ईमान है ईमान दा हिस्सा है। सईदना अबू सईद खुदरी रसी अल्लाह ताला नो बयान करते ने नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया आका फरमाते ने मैनु कसम रब्बे जुल जलाल दी जिंदे कब्जा कुदरत अंदर मैं मुहम्मद दी जान है सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ओ बंदा जरूर जहन्नम दा बालन बनेगा जरूर जहन्नम दा बालन बनेगा जिंदे दिल अंदर अहले बैत दी अदावत बुग्ज ते दुश्मनी वैर है। नबी पाक दे घराने नाल बुग्ज अदावत रखन वाला दुनिया आखरत अंदर कदी भी सुख पा सकदा। बोलो मुसनद अहमद दी रवायत है नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया आका फरमांदे ने कोई बंदा बैतुल्ला दे करीब मुकामे इब्राहीम ते पांच वक्त बाद जमात नमाज अदा करे
ते रमजान उल मुबारक दे रोजे भी बैतुल्ला दे अंदर रखे। इंज दा हजरात वक्त गुजारने वाला पाकीजा जिंदगी गुजारने वाला आखरी वक्त अहले बैत नाल अदावत बुग्ज़ ते दुश्मनी वैर रखदा मर गया, खुदा दी कसम बैतुल्ला अंदर पढ़िया नमाजा दा कोई फायदा नहीं, रखे रोजिया दा कोई फायदा नहीं। अहले बैत दा दुश्मन हजरात दुनिया अंदर भी जलील है, आखरत नू भी रुसवा होके जहन्नम दा बालन बनेगा। सहाबा दा एहतराम भी ईमान है, अहले बैत दा एहतराम भी गज के बोलो ईमान है, ईमान दी जान है। सहाबा दा एहतराम भी जरूरी, नबी पाक दे घराने दा एहतराम भी जरूरी है सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। जरा ए डबलिंग जड़ी बाद आवाज आ रही इनू कट करो, सादा आवाज चलाओ। हजरात मेरी तरफ देखना, मैं अर्ज कर रहे हैं अहले बैत दा एहतराम, अहले बैत दी इज्जत और तौकीर। अहले बैत अंदर सरे फरिश्त नबी पाक दियां बीवियां अजवाजे मुताहरात अहले बैत अंदर सरे फरिश्त शामिल ने। जितनिया नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दिया बीवियां हजरात अहले बैत ने, नबी पाक दिया बेटियां आप दे नवासे और नवासियां औलादे अली रजी अल्लाह ताला नो, औलादे अकील, औलादे जाफर त्यार, औलादे अब्बास बनु हाशम वाले जिन्हां ते सदका लेना और खाना हजरात नबी पाक ने जिन्हां ते हराम करार दिता है वह आप दे अहले बैत ने। अहले बैत नू रब ने उच्चियां कर दिता है, अहले बैत दे बूढ़े भी पाक ने, जवान भी पाक, अहले बैत दी